कभी कभी समझ नहीं आता आप मित्र हो, सेवक हो या हमारी छाया हो छंदोकामात्य। हम नमक हैं महाराज, जब जहां जितनी आवश्यकता हो प्रयोग कर लीजिए। हम आपको शत्रु के घाव पे लगाएंगे छंदोकामात्य। सौभाग्य सौभाग्य। जा रहे हैं आपके शत्रुओं के चोट पर लगने। हमने कहा था हम नमक है महाराज। तुम नमक नहीं चंदन हो कभी, तुम तिलक हमारे माथे का। दोस्त ऐसा जिंदगी में हर किसी को मिले।